कोई कहता है रात में नाखून नहीं काटते, अपशगुन होता है। अरे पहले बिजली नहीं थी, अंधेरे में नाखून काटने से चोट लगने का डर होता था और औजार भी सुरक्षित नहीं होते थे। अरे मूर्खों, अपशगुन नाखून काटने वाटने से नहीं, अपनी गंदगी फैलाने और आलस से होता है। आज रोशनी है, सेफ्टी है, सफाई और सुविधा देखो, अंधविश्वास नहीं।